आखिर कौन था वो प्राणी जिसने घमंडी गुलाब की घमंड को चूर चूर कर दिया? जानने के लिए कहानी को पूरा देखें। पोखरा की चट्टानी वादियों में एक गुलाब का झंड खिलता था। उसकी पंखुड़ियां रूबी की तरह चमकती थी। उसकी खुशबू में जादू छिपा था। लेकिन ये गुलाब था घमंडी गुलाब, जिसका एकमात्र शौक था अपनी ही सुंदरता का गुणगान करना। वो दूसरे फूलों को ताना मारता, उनकी कमियों को उजागर करता, बिन बुलाए सलाह देता। बाग का माहौल उसकी नकचरियों से खराब हो गया था। एक दिन सुबह की पहली किरण के साथ बाग में हलचल मची। एक सुनहरी मधुमक्खी, बोलती मधुमक्खी, घमंडी गुलाब के सामने मंडराने लगी। हे गुलाब, उसने मधुर स्वर में कहा, तुम निस्संदेह सुंदर हो, मगर क्या सिर्फ सुंदरता ही काफी है? घमंडी गुलाब हंस पड़ा। हाँ, मैं बाग का शहंशाह हूँ। मेरी सुगंध के बगैर बाग अधूरा है। मधुमक्खी ने मुस्कुराकर कहा, बाग हवा से, पानी से, धूप से, हर फूल की खुशबू से पूरा होता है। क्या तुमने कभी सोचा है कि तुम्हारे घमंड से ये फूल कितने दुखी हैं? घमंडी गुलाब स्तब्ध था। उसने कभी किसी के दुख के बारे में नहीं सोचा था। मधुमक्खी ने धीरे से कहा, सच्ची सुंदरता अंदर छिपी होती है, दूसरों की खुशियों में बढ़ती है। क्या तुम बाग का एक टुकड़ा बनना चाहते हो या सिर्फ एक दिखावा? घमंडी गुलाब की पंखुड़ियां कांप उठी। पहली बार उसे अपने घमंड की कांटेदार धार का एहसास हुआ। उसने धीरे से सिर हिलाया। एक नई लालसा उसके अंदर जाग रही थी। मधुमक्खी ने कहा, तो फिर सुनो, सच्ची सुंदरता हर फूल की धूप में मुस्कुराने में, उनकी मदद करने में, उनकी कमियों की अनदेखी करते हुए उनकी खूबियों को सराहने में है। तभी तुम बाग की असली शान बनोगे। घमंडी गुलाब ने धीरे धीरे अपने बर्ताव को बदलना शुरू किया। उसने कमजोर फूलों को सहारा दिया, उनकी हौसला अफजाई की, उनकी कमियों पर नहीं, उनकी खूबियों पर बात की। बाग धीरे धीरे बदलने लगा। हवा खुशियों से झूमने लगी, हर फूल खिलकर हंसने लगा। एक रात एक भयंकर तूफान आया। हवा जोर से गरजती, बारिश की धारें बरसती। कई फूल कमजोर पड़ गए, उनकी डालियां हिलने लगी। लेकिन अब घमंडी गुलाब नहीं था, बल्कि बाग का एक साथी था। उसने कमजोर फूलों को अपनी मजबूत डलियों से सहारा दिया, अपनी सुगंध से उन्हें हिम्मत दी। तूफान थम गया। बाग ज्यादा मजबूत, ज्यादा खूबसूरत नजर आ रहा था। घमंडी गुलाब ने महसूस किया कि सच्ची सुंदरता घमंड में नहीं, बल्कि प्यार, एकता और मदद में छिपी है। वो अब सबका साथी था, बाग का एक अविभाज्य अंग। और इस तरह घमंडी गुलाब खूबसूरत होकर खिलता रहा, अब सिर्फ अपने लिए नहीं, बल्कि पूरे बाग की खुशबू बनकर।